मेरे भाइयों, अल्लाह ताला ने हमें कान दिए, आँख दिए, जिसकी हम अल्लाह ताला ने हमें कान दिए जिसकी वजह से हम सुनते हैं। प्लीज वन लेकिन लाइक। अल्लाह ताला ने हमें कान इसलिए नहीं दिए कि हम इसके ज़रिए गाने बजाने सुने। अल्लाह ताला ने हमें कान इसलिए है कि हम इस पर अल्लाह ताला का ज़िक्र सुने, इस पर अल्लाह ताला की कुरानी आयत सुने। मेरे भाइयों, प्लीज वन आपको मालूम लाइक। होना चाहिए कि हमें पाँव दिए हैं और ये पाँव चलते हैं तो बुराई की तरफ चलते हैं, गलत रास्ते की तरफ चलते हैं मेरे भाइयों।